गुड मॉर्निंग सलामत पागी आपा खबर सलामत पागी का मतलब होता है बहासा के अंदर गुड मॉर्निंग और आपा खबर का मतलब होता है हाउ आर यू आज ईद का दिन है और अभी भी जो है ना मेहमान आ रहे हैं मिल रहे हैं किस तरह से और आज आजरा कुछ ज़्यादा गहमा गहमी है अभी सुबह के दस बज रहे हैं और मैं अपने दोस्त के घर जा रहा हूँ और वहाँ जा के आपको दिखाता हूँ कि ये लोग कैसे अरेंजमेंट करते हैं इनका खाने खाने का काफ़ी हैवी सीन होता है टैंड टैंक बनाया होता है और चार पांच टाइप की और डिशेस बनाई हुई होती हैं और ये पापड़ टाइप का कुछ बिस्किट वगैरह भी बहुत बनाते हैं और फुल टाइम खाते बहुत हैं ये ठीक है ना पापड़ बनाते हैं बिस्किट्स बनाते हैं कुकीज़ होती हैं और जहाँ भी जाओ आपको पापड़ मिलेंगे कॉफ़ी मिलेगी ंग मिलेगा चावल तो इनकी समझ लो कि स्टेपल फूड है जस्ट लाइक के एक हमारी होती है मैं किचन में आ गया हूँ और यहाँ पे मैं बताता हूँ यहाँ पे क्या क्या पड़ा हुआ है ये चावल है पैकेट में पता नहीं इनमें क्या बना हुआ है मुझे नहीं पता यहाँ पर चावल की बहुत चीज़ होती है चावलों का केक बनता है चावलों का केक है चावलों की स्वीट्स बनाते हैं चावल इनके जो है ना स्टेपल फूड है जैसे मैंने पहले बताया हर चीज़ में चावल चावल राइस और इनको राइस बर्नर भी कहा जाता है जो हमारे साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं जिसमें इंडोनेशिया हो गया मलेशिया हो गया चाइना हो गया चाइना साउथ एशियन तो नहीं है एशियन है लेकिन वो भी उनको भी आप उसमें कंसिडर करें वियतनाम हो गया इसके अलावा कम्बोडिया हो गया लाओस हो गया ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ जो है ना इनको राइस बर्नर बोलते हैं इंग्लिश में और ये राइस इनकी स्टेपल फूड है इसके बगैर ये जिंदा नहीं रह सकते जैसे हम लंजुन के बगैर रोटी ना मिले ना हम मरने को हो जाते हैं यार कुछ खाया ही नहीं है जितना भी हम वो खा लें स्नैक्स खा लें चिप्स खा लें रोटी नहीं खाई तो हमने कुछ नहीं खाया तो ऐसा सीन है तो राइस के बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी अब मैं किचन में आपको तो दिखाता हूँ जब आप किचन में जाते हैं मोस्टली जो है ना इनके किचन में ईद के दिनों में ऐसे खाना पड़ा होगा ठीक है ये कुछ राइस केक हैं ये बीन्स हैं फलियाँ हैं ठीक है ये इनकी एक सॉस है इसको बोलते हैं संबल संबल ये है आयाम आयाम मीन चिकन चिकन बना हुआ है ये है जो दुनिया की सबसे फेमस डिश है इसको बोलते हैं रैन और ये बीफ से बनती है ठीक है जैसे मैंने पहले बताया था यहाँ पे मटन का रिवाज बहुत कम है है भी तो बहुत महंगा और लेकिन वो पसंद भी इतना नहीं करते बेशक में महंगा हो लेकिन पसंद नहीं करते यहाँ पे यहाँ पे बीफ ही पसंद करते हैं जो ये रैनटैंग है वर्ल्ड मोस्ट फेमस डिश ऑल दिस कंपटीशन विद द सुशी और ये इनका केक है ठीक है और यहाँ पर ये सारे आई गैस राइस ही पड़े पड़े होंगे यस yes, ये इनका एक सूप है सॉरी oh, और ये राइस पड़े हैं अच्छा ये जो सूप है ना, ये कोकोनट मिल्क के साथ बना हुआ है uh, आपने अक्सर देखा होगा अगर आप इंडियन कुकिंग चैनल फॉलो करते हैं तो वो शुगर डालते हैं चीनी डालना पसंद करते हैं थोड़ी सी अपने खानों के अंदर तो इसी तरह ये जो है ना या तो चीनी डाल देते हैं या कोकोनट मिल्क और थोड़ा सा कोकोनट भी साथ में डाल देते हैं उससे मिठास आ जाती है चीनी भी यूज़ करते हैं कभी कभी ये ठीक है और इसके अलावा मैं आपको मज़ीद इनके जो पापड़ है ना जो पापड़ इनके भरे पड़े होते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ कि बस आप जिस घर में जाएंगे ना वो तो उन्होंने आपको सामने तक नहीं रखने, रखने हैं ठीक है ओके Uh, this is, uh, uh, this is, अच्छा ये स्वीट्स हैं इनकी कैंडीज ठीक है ये सब होम मेड है कैंडीज़ हैं ये ठीक है ये पोटैटो चिप्स हैं लेकिन डिफरेंट स्टाइल में बनाए हुए काफ़ी मीठे थोड़े से मीठे होते हैं ज़्यादा मीठे नहीं होते ठीक है अच्छा ये फिश क्रैकर्स हैं नामा और जो मेहमान आते हैं उनको जल्दी में पानी चाहिए होता है तो ये पानी भी पड़ा होता है इसमें आप स्ट्रॉ डालें पानी पिए ठीक है ये बिस्किट्स पड़े हुए हैं ये सब कुकीज़ होम मेड हैं ये कुछ ज़्यादा स्वीट होते हैं ये साइड पे इसलिए रखे हुए हैं कि यहाँ पे मीठा बहुत मीठे को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता मीठा खाते हैं लेकिन इतना ज़्यादा नहीं खाते ठीक है ओके okay. और यहाँ पे ये पापड़ हैं बिस्किट्स hmm. aduh namanya apa ya? Hmm. Paye. Nama? Paye. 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 और इसमें जो है ना मूंगफली थोड़ी सी पीनट्स जो है ना वो अटैच हैं ये मुझे सबसे पसंद आए हैं टेस्ट में ना मीठे हैं ज़्यादा ना फीके है। ठीक है ना नाश्ता नाश्ता एंड दिस इज नाश्ता अगर आप यहाँ पे ईद पे आते हो तो यू डेफिनेटली गेट फैक्ट ओके अच्छा फॉर एन इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ इनका हमारी और इनकी ईद में फर्क हम अपने ईद सब खाने जो है ना फ्रेशली फ्रेशली मेक करते हैं मतलब के उनको हम फ़ौरन बनाते हैं गर्मा गर्म और ये वो ठीक है अब यहाँ का जो फैक्ट है वो ये है कि इन्होंने ईद का खाना जो है ना पहले ही बना के रखा हुआ है एक दो दिन पहले अच्छा मैंने इन्वेस्टिगेशन की अब फर्क क्या पड़ता है यहाँ का जो मौसम है ना वो यहाँ के खाने को बासी होने से नहीं बता बासी नहीं होने देता ठीक है और पुराना नहीं होने देता अब ये जो रैंकैंक बना हुआ है ये कल आ, कल बना था अब ये ईद के तीनों दिन चलेगा फ्रिज में इन्होंने रखा हुआ है लेकिन ये बाहर ऐसे ही पड़ा होता है कोई भी मेहमान आता है वो खुद ही किचन में आता है अपनी प्लेट लेता है चावल लेता है प्लेट उसमें रैंकैंग डालता है बीन्स डालता है साथ में ये पापड़ वगैरह और ये बिस्किट्स वगैरह लेता है और खाता है और चिल करता है गप्पे मारते हैं स्मोक बहुत करते हैं यहाँ पे लोग उस पर भी एक पूरी वीडियो होने वाली है कि ये क्या कल्चर है यहाँ पे ठीक है तो ये एक फैक्ट है कि यहाँ पे ताज़ा नहीं बना होगा बिल्कुल डिशेस होंगी स्पेसिफिक वो डिसाइड हो चुकी होंगी ईद पे वो तैयार होकर पड़ी भी होंगी ईद तक और तीनों दिन ईद के वो चलेंगी लोग आएंगे खाएंगे मज़े करेंगे और हमारे ये होता है कि हमारे आ, हर चीज़ फ्रेश बनती है तो मुझे सबसे बड़ी जो रियलाइज हुई रियलाइजेशन है मेरी वो यही है कि क्योंकि हमारा जो है ना वेदर जो है ना डिफरेंट है तो हमें बार बार ताज़ा बनाना पड़ता है इनको ताज़ा नहीं बनाना पड़ता इनका खाना ताज़ा ही रहता है और ये मैं ख़ुद एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ ओके okay, अभी यहाँ पर बच्चे हैं से ईद मुबारक Assalamualaikum. Apa kabar? Ini ya. Mubarak. Halo. Uh, nama saya apa? Uh, siapa nama kamu? Fadil. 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 Ali. Oke. Okay. Assalamualaikum. This is how they meet. Assalamualaikum. Ini Mubarak. Ini Mubarak. Ini Mubarak. Ini Mubarak. Ini mubarak. mubarak. Terima kasih. You play? Yeah. Okay, have fun, good. Yeah. No, sit, sit, <laughs> Okay. <laughs> they run away. <laughs> I don't know, I don't know what they have in room. But they run away. Anyway, uh, so. This uh, is a lot of things. अगला जो आपसे बगैर बड़ी एज का होगा तो हाथ हो तो मिलाने के बाद सर झुका के जहपरील की तरह लेकिन अपने माथे पे लगाते हैं यहाँ पे तो ये इनका एक स्टाइल है और पापड़ों की बात करें ये देखिए पापड़ हर जगह पे हैं यहाँ पे भी पापड़ है ठीक है ना तो पापड़ इन्होंने हर जगह रखे हुए हैं ओके तो इनका थोड़ा सा घर का स्ट्रक्चर दिखा रहा हूँ मोस्टली घर इस स्टाइल में बने हुए होते हैं ठीक है ये यहाँ की एंट्रेंस होती है ये यहाँ पे इनका सहन ओपन होगा बाहर जो है ना आप देख सकते हैं रोड पे ट्रैफिक जा रही है बच्चे खेल रहे हैं लोग खेल रहे हैं इंजॉय कर रहे हैं इस तरह का यहाँ पे ओपन जो है ना बाहर का कंपाउंड होता है कंपाउंड भी बोलते तो गैराज होता है सॉरी गैराज इनका ऐसा होगा गिटार भी पड़ा पड़ा है ठीक है कुछ ने बर्ड्स रखे होते हैं चिकन भी रखे हुए होते हैं घूमते फिरते रहते हैं इजीली ज़्यादा तंग नहीं करते ये यह यहाँ पे केजिज हैं बट डोंट हेयर ठीक है और शूज़ ये जैपनीज़ की तरह बाहर उतारते आते हैं घर में शूज़ नहीं लेके आते ठीक है दिस इज़ द बाउंड्री दिस इज द बाउंड्री ओके अंदर शूज़ आर नॉट अलाउड तो आप जो है ना चक्लों के बगैर यहाँ पे फिरेंगे सो so, ईद का सीज़न है कंटिन्यूसली लोग आ रहे हैं जा रहे हैं मुझे उन बच्चों का अफसोस हो रहा है यार पता नहीं कहाँ भाग गए मैंने तो उनसे मिला असल में तो आ, मुझे नहीं पता ईद ही लेने तो नहीं आए थे आई डोंट नो पूछता हूँ यहाँ पर क्या कल्चर है एनी अभी के लिए इतना ही और मज़दीद कोई और इंफॉर्मेशन होगी या कोई यहाँ पे इनकी रिचुअल होगी या कल्चरल चीज़ें होंगी तो इन मैं आपके साथ शेयर करूँगा अभी मैंने इनको चाय बनाना सिखाई है और क्योंकि यहाँ पे टी प्लांटेशन है तो यहाँ की चाय बिल्कुल ताज़ा होती है बहुत ज़बरदस्त होती है बहुत टेस्टी होती है आई विश कि हम पाकिस्तान में वो इम्पोर्ट कर सकें तो शायद होती भी हो अब पता नहीं मैं मैंने हिस्ट्री चेक नहीं की उसकी ठीक है तो मुझे चाय बनाना सिखा दी है मैंने और बहुत ज़बरदस्त चाय बनती है यहाँ पर ठीक है ना उसकी खुशबू और उसका कलर बहुत प्यारा होता है वो भी मैं आपको दिखाऊँगा तो ये लोग मेरे लिए चाय बना रहे हैं स्पेशली उन्होंने मेरे कहने पर सीखी है और फिर मैं फिर खाना पीना करूँगा और आगे देखते हैं फिर क्या प्लान है सो so, ये चाय यहाँ पे आ गई है और ये पानी है उसका पीने का तरीका सिंपल ये है कि ये वही नौपली चीज ली और ठोक दी और देखो यार आप नई जगह जहाँ भी जाते हो ना कल्चर की रिस्पेक्ट करनी पड़ती है और कुछ नॉर्म्स और कुछ वैल्यूज़ होती हैं नॉर्म्स में आप यूँ समझ लें कि कुछ यहाँ पर तरीके बैठने के खड़े होने के और आ, लेटने के तरीके हैं जो मेरे लिए टैबू हैं पाकिस्तान में बट यहाँ पे ओके okay. हैं और कुछ तरीके जो यहाँ पे टैबू हैं वो पाकिस्तान में ओके हैं मतलब एक खड़े होने का स्टाइल है ठीक है वो यहाँ पे बुरा समझा जाता है यानी कि आप एलोकेंट समझे जाते हो फिर एक बैठने का स्टाइल है वो यहाँ पे एरोट समझा जाता है ठीक है मैं वहाँ यहाँ पे बैठा हुआ था पाकिस्तानी स्टाइल में ठीक है अब और ज़मीन पे बैठने का भी स्टाइल है अगर आपने एक टांग ऊपर और एक नीचे करके बैठे हैं तो यहाँ पे बुरा समझा जाता है ठीक है मुझे लोग ऐसे देख रहे थे मुझे भी बाद में पता चला कि यार ये तो यहाँ पर बुरी बात है तो ये चीज़ें जो है ना आपको अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी जब आप नए कल्चर में जाते हैं उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए आपको और सीखना भी चाहिए और फिर जब आप ये अपने वाक्य शेयर करते हैं तो मज़ा भी आता है या आपकी मेमोरी का हिस्सा भी बनते हैं तो चाय पीते हैं ठीक है यहाँ पे बिस्किट्स थे यस ये आर द बिस्किट्स और हम पाकिस्तान अब मुझे ये नहीं पता यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ है क्योंकि कल कुछ दिनों से मैं कुछ ऐसी हरकतें कर रहा हूँ पाकिस्तानी जो हमारे लाइफ स्टाइल है वो तो हरकतें कर रहा हूँ तो वो बार बार मुझे कह रहे हैं कि ये टैबू है ये यह यहाँ पे ऐसे नहीं पसंद किया जाता अब मैं पाँ इसको चाय में डुबा के पीना चाहता हूँ खाना चाहता हूँ बिस्किट को अब आई डोंट नो कि ये टैबू है कि नहीं है लेकिन मैं ट्राई जरूर करूँगा अगर इन्हें रोकना होगा तो रोक लेंगे रोक लेंगे और ये मेरी लर्निंग हो जाएगी और ये आप लोगों के लिए भी लर्निंग हो जाएगी तो मैं चाय इंजॉय करता हूँ और आपसे फिर बाद में बात करता हूँ थैंक यू ओके तो मैं अभी जा रहा था तो एक आंकी मीडी कामल आपका खबर बाय बाय तो ये एक आंटी मिली है नेबर उन्होंने बस मुझे देखा और मैंने <laughs> खाने पे बुला लिया मतलब ईद मिलने के लिए और इनकी टेबल सच अ ब्यूटीफुल अगेन वही पानी केक्स इट्स ब्यूटीफुल डिफरेंट स्नैक्स एंड दे लव टू इनवाइट एवरीवन सो दे कैन कम एंड ईट एंड दे मेक इट हैप्पी इस मेकम हैप्पी मैं इनको जानता भी नहीं था देखा इनके दरवाजे खुले होते हैं ठीक है ना कि मोदी बाहर बैठे होते हैं अंदर अंदर भी उनके तो दरवाजे खुले होते हैं सो जाते हैं कोई इतना खतरा की बात नहीं है यहाँ पे तो एनी मैं बाद में बात करता हूँ मैं इनके जो तो है ना इन्विटेशन को मैंने कबूल किया है वो थोड़ा सा काफ़ी में बुरा लगता है थैंक यू ओके okay, गाय यार आंटी का खाना आंटी के जो स्नैक्स थे मेरे मतलब के सो so डिलीशियस और मैंने उनको रिक्वेस्ट किया कि भाई मुझे जकार्ता के लिए पैक करके देना मैं बड़ा बेशर्म हूँ खाने के हिसाब से मेरे जितने दोस्त हैं पाकिस्तानी वो जानते हैं कि मुझे अगर कहीं खाना पसंद है जाए ना किसी के घर का और तो भाई मैं उनके घर जा भी कहता हूँ कि भाई मुझे ये बना के दो तो मैंने खाना खाना है मैं तो बड़ा बेशर्म हूँ तो मैंने बेशर्मी से इनसे भी कह दिया कि मुझे पैक करके दो तो, ठीक है ना मैं अब जाऊँगा वहाँ पर जा मैं रह रहा हूँ मैं वहाँ जा के खाऊँगा तो बहुत मज़ा आया अभी जो है ना मेरा दोस्त अपनी बेगम को लेकर कहीं भाग गया गायब हुआ हुआ है ठीक है ना असल तो में दोस्तों वगैरह से मिलने गए हैं रिश्तेदारों से यहाँ पे तो उसकी मामा ने मुझे कहा है कि मार्केट से ना सॉरी उसकी माता ने कहा है कि गाड़ी लेके जाओ उस मार्केट से लेके आओ तो पहले उसकी माँ ने पूछा कि आपके पास लाइसेंस है मैंने कहा भाई मेरे पास इंटरनेशनल लाइसेंस है मैंने इंटरनेशनल लाइसेंस बनवाया घरने की ज़रूरत नहीं है और उसने कहा गाड़ी से आती है मैंने कहा अगर आपने पाकिस्तान में गाड़ी चला रखी है ना तो आप दुनिया के किसी कोने में भी गाड़ी चला सकते हो तो बढ़िया बात है तो अब हम जा रहे हैं ये हमारी गाड़ी है ये जीप है जो कि एक्स्कूडा तो लेट्स ड्राइव 1.6 है लेट्स गो एंड ड्राइव प्लान से चेंज हो गया हम जीप में नहीं जा रहे क्योंकि इसकी चाबी जो है ना वो दूसरे घर में रह गई है जहाँ पार्किंग से दूर है पार्किंग वालों के पास इस गाड़ी की चाबी है ये भी मेरे दोस्त की गाड़ी है जिसमें मैं ट्रैवल किया था अस्तरा दहाड़सौ वन थाउजेंड फिफ्टी ऊपर वहरीना तो आप इस पर जाते हैं ज़्यादा दूर नहीं जाना पाँच मिनट की राइड है या मिनट की राइड है तो बस मिलते हैं फिर